ठीक है भैया, मैं उसको समझा दूंगा। सुनो, ये क्या सुन रहा हूँ मैं? आप क्या सुन रहे हैं, मुझे क्या पता। सुनिए, मैं बर्थ कर रही हूँ। क्या हुआ, ऐसे मुंह बना रहे हैं? अच्छी नहीं लग रही मैं आपको? बहुत अच्छी लग रही हो। हाँ तो फिर गेट लगाइए। चलो भाई, देखो अपने क्या। सुनिए, पायल उतार दूं नहीं तो आवाज करेगा। सुनिए, कपड़ा बांध लूं नहीं तो मैं चिल्ला दूंगी। यार तुमको जो करना है ना जल्दी करो। तुमको कितनी बार कहा हूँ कि घर से बाहर मत जाया करो। हाँ तो क्या मैं बोली तुझे भाग जाने के लिए? नौटंकी बाज हो, एक नंबर की नौटंकी बाज हो।